अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। समीरा माँ टेस्ट प्लस व्लॉग पर आपको करती हूँ खुशामदीद। तो आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही ज़बरदस्ती रेसिपी देसी यखनी। बहुत ही मज़ेदार ये बन के रेडी होगी और ख़ास तौर पर उन बच्चों के लिए जिनमें नज़ला ज़ुकाम खांसी की जिनको शिकायत है, और बुज़ुर्गों को पिलाएं गरम गरम बनाकर, इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। करते हैं स्टार्ट आज की रेसिपी। तो देसी चिकन हमने ले लिया। यहाँ पर हमने ले लिया मिसालों में नमक, हल्दी, काली मिर्च, खुश्क धनिया, लहसुन हमने ले लिया, प्याज हमने एक अदद ले लिया कट करके रख लिया, 1 इंच का टुकड़ा हमने ले लिया अदरक का। अदरक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें हम ऐड कर देंगे देसी घी, 2 चम्मच जो हमने लिए हैं। देसी घी अगर आप यूज़ करें तो बहुत ही अच्छी बात है। चिकन हमने ऐड कर दिया इसमें। इसको अच्छे से करेंगे हम अच्छे से फ्राई, ताकि इसमें से सारी स्मेल ख़त्म हो जाए। ज़रूर लाजमी ये बना के अपने बच्चों को दें, बहुत ही फ़ायदेमंद है ये। इसका कलर हो चुका है चेंज, स्मेल भी ख़त्म हो चुकी है तकरीबन। तो इस टाइम पे हम इसमें मसाले ऐड कर देंगे। खड़े मसाले हमने इसमें ऐड किए हैं। 1 चम्मच हमने भर के खुश्क धनिया का ले लिया है, साबित धनिया है जो। काली मिर्च का 1 चम्मच ले लिया हमने। हल्दी पाउडर 1 चम्मच लिया है। हल्दी लाजमी डालिएगा, एंटीबायोटिक होती है, बहुत ही फ़ायदेमंद है। इन सबको हम अच्छे से भून लेंगे। दालचीनी का 1 टुकड़ा मैंने बड़ा लिया था, वो भी हमने इसमें ऐड किया है। अच्छे से भुनने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे लहसुन। 4 अदद हमने जवे लिए हैं। इसमें 1 मीडियम साइज़ का प्याज हमने कट कर लिया था, और 1 इंच का टुकड़ा अदरक का हमने काट के इसमें ऐड कर दिए। इन सबको हम अच्छे से भून लेंगे। अच्छे से भूनने के बाद ज़रूरत के मुताबिक हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। 1 जग भर के मैंने इसमें ऐड कर दिया था पानी का, और इसको 15 मिनट के लिए हम प्रेशर दे देंगे। ये टाइम लगता है इसको गलने में। हल्की आंच पे रखा था मैंने। देखें ये जी चिकन गल चुके हैं तकरीबन। बस अब हम एक बॉयल आने तक इसको थोड़ा सा और पकाएंगे। बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही थी। अगर आप अपने बच्चों को पिलाएंगे तो उनकी से खांसी वगैरह नज़ला ज़ुकाम से महफूज रहेंगे। और सर्दियों में बेहतरीन है। बाहर की बनी मार्केट से आप लेके आते हैं, उससे बहुत ज़्यादा बेहतरीन फ़ायदेमंद है घर में बनाना। करते हैं इसको डिश आउट। बाज़ार से कई गुना बेहतरीन ये घर में रेडी हो जाती है बन के। खुद पिएँ गरम गरम, बच्चों को पिलाएं गरम गरम, और बुज़ुर्गों को भी लाजमी दें, ताकि ये जो वायरल आजकल फैल रहा है ये इसके असरात ख़त्म हो। तो बहुत ही मज़े की बन के रेडी हुई थी। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें। अगर आप मेरी चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें, ताकि आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलें जी, गरम गरम देते हैं हम अपने बच्चों को। आप भी बना के पिएँ और बच्चों को पिलाएं। हल्दी इसमें ज़रूर ऐड कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।